Now today, let's start with chapter number 5, Tribal Communities. In this chapter, we will study about tribal community. देखो, British company जो थी वो India आए and they were widespread discontent among different section of Indian society. From being mere trading become body, become the master of India. इनका जो रोल था, इसमें सारे section of society को इफेक्ट करा, उसके साथ साथ जो tribal groups था उनको भी इफेक्ट करा. Tribals resisted the changes that the British rule brought about. In this chapter, we will study that what was happening to the terrible tribal people under the British. कि जो tribal people थे, उनको क्या हो रहा था या क्या उनके साथ problems हो रही थी. अब हम बात करेंगे the tribal way of life. Tribes were also known as आदिवासी या जनजाति. आदिवासीज आर पीपल हु वर लिविंग इन द फॉरेस्ट. दे वर मेनली फाउंड इन मध्य प्रदेश, फॉलोड बाय महाराष्ट्र, उड़ीसा, झारखंड, मिजोरम, असम, नागालैंड. Their homes are small and have mud walls and thatched roof. They domesticated the cat, sheep, goats, and they were wholly dependent upon local physical and biological resources. Kids pe depend the local physical and biological resources pe. They are still hunting for food. They kiske liye hunt kar rahe the? Food ke liye. Adivasi tribes are quite different, not only from surroundings, lekin they non-aboriginal jo Indian population hai, usse bhi kya the? Alag. Theek hai? इनके जो डायलेक्ट अलग थे, रेस अलग थे, सोशो इकोनॉमिक कल्चरल पैटर्न अलग थे, एंड मोस्ट ऑफ द ट्राइब्स वर कम्प्लीटली इग्नोरेंट ऑफ द वर्ल्ड आउटसाइड एंड दे वर हैप्पी. वो अपने ही कस्टम्स, अपने ही बिलीफ्स, अपने ही कल्चर्स में बहुत ज्यादा खुश थे. ट्राइबल्स लिव इन अ स्मॉल क्लस्टर्स ऑफ हट एंड हैव स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ कम्युनिटी. देयर इज अ कलेक्टिव मीटिंग प्लेस इन ईच विलेज वेयर डांसेस एंड रिलीजियस सेरेमनीज वर हेल्ड. और ईच विलेज जो था उसकी अपनी अपनी वेल डिफाइंड क्या थी लैंड बाउंड्रीज. A village committee is generally in charge of each boundary. The rules of community are organized करती थी festival rites of settlers disputes. And आप देखते हैं कि वो village chiefs होते थे, वो choose करते थे कि so most capable और intelligent man कौन है village में. The tribal women were very fond of jewelry, handmade or were exotic. ये silver ornaments, small pieces of wood, glass, peacock feathers, copper for making jewelry का use करते. Tribals were very fond of diverse form of music and dance. Their settlement often resounded to beat drums. The lives of these tribal people were dependent on slave movement with forest. Or the tribal family structure होता था उसको हम broadly classify करते थे दो groups: monogamous और polygamous. Monogamous क्या होता था? इसमें एक single unit of husband of wife होती थी, जैसा कि खासी या संथाल. ये कैसी tribe है यार monogamous है? Polygamous की जो person होता था, मतलब चाहे men हो चाहे women हो, उसके एक से ज्यादा स्पाउस होते हैं, जैसे नागास, बोन्स और बैट. अब हम बात करते हैं ट्राइबल सोसाइटी की. ट्राइबल सोसाइटी कैसे सोसाइटी थी? इट डू नॉट फॉलो द कास्ट रूल्स लेड डाउन बाय द ब्राह्मण्स. ईच ट्राइबल ग्रुप हैड इट्स ओन कस्टम. इसके अपने रिचुअल्स थे, अपने बिलीव्स थे. दे हैव डिस्टिंक्ट कल्चर्स ऑफ देयर ओन. दे वॉन्टेड नॉट टू इंटरफेयर. वो चाहते थे कि कोई इसमें इंटरफेयर ना करे. एंड लैंड वॉज ओन्ड बाय फोर ट्राइब. जो लैंड होता था वो पूरी ट्राइब का होता था. इकोनॉमी कैसी थी? ये किस पे डिपेंड करते थे? नेचुरल रिसोर्सेज पे. ठीक है, सम ट्राइब सेटल डाउन इन अ एरिया परमानेंटली, लेकिन कुछ नोमैडिक लाइफस्टाइल था और वो एक प्लेस से दूसरी प्लेस मूव करते थे. द ट्राइबल्स वर एंगेज इन डिफरेंट एक्टिविटीज. और जो ये ट्राइबल्स होते थे ये डिफरेंट एक्टिविटीज में एंगेज होते थे. मोस्ट ऑफ द इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो थी ट्राइबल थी डायरेक्टली किससे कि ये कंजप्शन करते, मैनुफैक्चर करते थे वो ग्रुप्स के जिसके कंजप्शन करते थे rather than production of goods. Consumption goods are, let's say, in terms of implies करते थे without depositing or exchange. Inter-tribal relation जो थे वो exchange और बस्तर पे भी dependent. अब हम बात करेंगे rural cultivation जिसको हम shifting cultivation कहते हैं. It was done on small patches of land, mostly forest में. Cultivators cut tree tops to allow sunlight to reach the ground. और वो उनकी vegetation को burn करते थे एंड लैंड को क्लियर करते थे कल्टिवेशन. दे स्प्रेड द एश फ्रॉम फायरिंग विच कंटेन पोटैश टू फर्टिलाइज द सॉइल. इंस्टेड ऑफ प्लोइंग लैंड वॉज स्क्रेच्ड द अपर सॉइल. दे स्क्रेच द सीड ऑफ फील्ड इंस्टेड ऑफ सोइंग. क्रॉप वॉज रेडी. उनको हार्वेस्ट कराया जाता था और मूव कराया जाता था दूसरे फील्ड पे. और जो शिफ्टिंग कल्टिवेटर्स थे वो आपको ज्यादातर हिली और फॉरेस्टेड एरिया में देखने को मिलेंगे, नॉर्थ ईस्ट और सेंट्रल इंडिया में. इट कुड प्रैक्टिस शिफ्टिंग कल्टिवेशन एट दैट टाइम. ये करते थे गुड्स को एक्सचेंज करते थे, दे नीडेड और रिटर्न करते थे वैल्यूएबल फॉरेस्ट प्रोड्यूस.
एट अदर टाइम्स दे बॉट गुड्स विद स्मॉल अमाउंट ऑफ अर्निंग दे है, जितने उनके पास पैसे होते थे वो उससे क्या करते थे, गुड्स को खरीद लेते थे। ये एनिमल हस्बेंड्री भी करते थे। ट्राइबल ग्रुप्स ऑल्सो लिव बाय हर्डिंग एंड रियरिंग एनिमल्स। वन गुज्जर्स ऑफ पंजाब हिल्स और जो लबादीज आंध्र प्रदेश के थे, ये कैटल हर्डर थे। जो गडनेस थे कुल्लू की, वो शेफर्ड। और बकरवाल्स ऑफ कश्मीर गोट्स को रियर करते थे। ये पेस्टोरलिस्ट थे जो अपनी हर्ड्स, कैटल और शीप को लेके अकॉर्डिंग टू सीजन एक प्लेस से दूसरी प्लेस मूव करते थे। व्हेन द ग्रास इज वन प्लेस वॉज एग्जॉस्टेड, वो दूसरी प्लेस पे क्या करते थे, मूव करते थे। नाउ हंटर्स एंड गैदरर्स। ट्राइबल ग्रुप लिव बाय हंटिंग एनिमल्स एंड गैदरिंग फॉरेस्ट। दे सॉ फॉरेस्ट एज अ एसेंशियल फॉर सर्वाइवल। जो लोग होते थे कॉर्न ग्रुप के, रेसा के, दे वेंट आउट ऑन कलेक्टिंग हंट्स एंड दे डिवाइडेड मीट अमंग्स देमसेल्फ। वो फ्रूट्स और रूट्स खाते थे जो वो फॉरेस्ट से कलेक्ट करते। उसके बाद वो खाने को कुक करते थे विद ऑयल वो एक्सट्रैक्ट करते थे फ्रॉम द सीड्स ऑफ साल एंड महुआ। ये मैनी फॉरेस्ट के शब्द और हर्ब्स को एक मेडिसिनल पर्पस के भी यूज करते थे। फिर हम बात करेंगे दे हैव स्टार्टेड सेटल्ड एग्रीकल्चर। विद द पैसेज ऑफ टाइम मैनी ट्राइबल सेटल डाउन परमानेंटली एट वन प्लेस। इन्होंने क्रॉप्स को कल्टिवेट करना स्टार्ट कर। दे शेयर्ड हार्वेस्टेड क्रॉप अकॉर्डिंग टू द नीड्स। इन 19th सेंचुरी मुंडाल एंड संताल से क्या करा, दे टुक सेटल्ड एग्रीकल्चर इन अ बिग वे। उसके बाद अर्निंग की बात करें, ये छोटी जॉब्स करते थे, लोड्स को कैरी करना, रोड्स बनाना, लेबर की तरह काम करते थे एज अ पीजेंट्स इन अ फार्मर। ये फॉरेस्ट प्रोड्यूस को क्या करते थे, सप्लाई करते थे और कभी कहीं पे ये एज अ लेबरल वर्क करते थे। नाउ मार्केट एंड कॉमर्स। ट्राइबल जो ग्रुप होते थे ऑफ्टन नीड टू बाय एंड सेल इन ऑर्डर टू एबल टू गेट गुड्स दैट वट नॉट प्रोड्यूस। जो भाई वो को खरीदते थे और जो उनके लोकेलिटी के प्रोडक्ट नहीं होते थे। दिस लेड टू देयर डिपेंडेंस ऑन ट्रेडर मनी लेंडर एंड दे थिंक फॉर सेल एंड सोल्ड द गुड्स एट हायर प्राइस। और जो मनी लेंडर्स होते थे उनको लोन देते थे और उस लोन को आपको मीट करना था कैश। ठीक है। सो फार द ट्राइब्स मार्केट एंड कॉमर्स ऑफ्टन मेंट डेथ और पॉवर्टी में चले जाते। उसके बाद इफेक्ट ऑन ट्राइबल लाइफ। देखो ब्रिटिश रूल से जो ट्राइबल की लाइफ पे क्या इफेक्ट पड़ा। विद द एक्सपेंशन ऑफ ब्रिटिश रूल इन इंडिया ट्राइबल इकोनॉमी वॉज शटर्ड एंड ब्रिटिश स्नैच वास्ट ट्राइबल लैंड। उन्होंने क्या करा, ट्राइबल लैंड को स्नैच करा और उस पर कैश क्रॉप उगाना स्टार्ट करा। और जो ट्राइबल्स थे वो कैसे हो गए, लैंडलेस हो गए एंड देवर फोर्स टू बिकम लेबर एट वेरी लो वेजेस। और फिर क्या हुआ, उनको कहा कि आप लेबर की तरह हमारे यहाँ काम करो और पैसे भी उनको कम दिए जाते। ट्राइबल्स डिस्पोज ऑफ देयर लैंड। ब्रिटिश टुक लार्ज ट्रेड्स ऑफ लैंड कल्टिवेटेड बाय द ट्राइबल्स। लैंडलेस ट्राइबल वेज बिकम वेज लेबर एंड देवर फोर्स टू ग्रो कैश। दीज ट्राइबल वर पेड लो वेजेस एंड दे रेजिस्टेड टू लॉस ऑफ देयर लैंड। उन्होंने जो ऑनर ऑफ लैंड दे हैड बीन कल्टिवेटिंग फॉर सेंचुरी, जो उनकी ऑनरशिप होती थी लैंड की जो इतने सेंचुरी से कल्टिवेट कर रहा था वो छीन ली। ठीक है, इनसे लैंड ले लिया गया और फिर वो वर्कर की तरह लेबर की तरह काम करने लगे अपने ही लैंड। और उनसे क्या कहा गया, कैसे क्रॉप उगाने कैश। उसके बाद हायर रेवेन्यू डिमांड, जो डिमांड थी रेवेन्यू की वो बढ़ गई। सम ग्रुप्स ऑफ ट्राइबल्स वर अलाउड टू रिटेन देयर लैंड ऑन कंडीशन दे वुड पे द रेवेन्यू। कि आप लैंड को तभी रिटेन कर पाएंगे, कुछ कंडीशन रखेंगे अगर आप उनको फुलफिल कर देंगे। तो रेवेन्यू फिक्स्ड वाज ऑफ्टन वेरी हाई और जो मेथड था वो स्ट्रिक्ट था कलेक्शन का। ट्राइबल्स वर अनेबल टू पे, वो पे नहीं कर पाते तो तुमको लैंड मिल नहीं पाता था। ठीक है, वो किसकी तरह काम करते थे, फोर्स्ड लेबर की तरह। उसके बाद इफेक्ट क्या पड़ा ट्राइबल चीफ। बिफोर द अराइवल ऑफ ब्रिटिश इन मेनी एरियाज ऑफ ट्राइबल चीफ दे वर कंट्रोल देयर टेरिटरी। ट्राइबल चीफ क्या करते थे, अपनी टेरिटरी को अपने आप कंट्रोल करते थे, वो पावर को एंजॉय करते थे और इम्पोर्टेंट प्लेस होती थी एक। बट अंडर द ब्रिटिश रूल फंक्शन एंड पावर ऑफ द ट्राइबल चीफ वॉज चेंज। नाउ उनको ट्रिब्यूट पे करना था टू द ब्रिटिश और जो डिसिप्लिन होता था ट्राइबल गर्फ ऑन बिहाफ ऑफ द ब्रिटिश उसको देखना पड़ता था। उनकी पावर भी और उनकी टेरिटरी दोनों चीज, उनकी जो अथॉरिटी थी पावर भी दोनों चीज से हो गई लॉस हो गई। अब इफेक्ट क्या पड़ा, शिफ्टिंग कल्टिवेशन। द ब्रिटिश वर मेयरली फीलिंग अनकम्फर्टेबल विद ट्राइबल ग्रुप मूव्ड अबाउट एंड डिड नॉट हैव फिक्स्ड। इनका फिक्स्ड होम नहीं था। ब्रिटिश वॉन्टेड ट्राइबल ग्रुप टू सेटल डाउन और बिकम पीजेंट कल्टिवेटर्स। सो दे इंट्रोड्यूस लैंड सेटलमेंट और उन्होंने लैंड को मेजर करा, हर एक राइट को डिफाइन करा और रेवेन्यू डिमांड को फिक्स करा। कुछ पीजेंट ने
क्या करा, डिक्लेयर करा लैंड ओनर्स को अदर टेनेंट बट सम कल्टिवेटर्स इन द नॉर्थ ईस्ट, और कुछ क्या हो गए, कल्टिवेटर्स हो गए नॉर्थ ईस्ट. नाउ इम्पैक्ट ऑफ फॉरेस्ट लॉ. इन दिस चैप्टर वी हैव स्टडीड लाइफ ऑफ ट्राइबल ग्रुप वॉज डायरेक्टली कनेक्टेड टू द फॉरेस्ट. आप देखते हैं कि जो ट्राइबल ग्रुप की लाइफ है वो डायरेक्टली किससे रिलेटेड है, फॉरेस्ट. बट आफ्टर द फॉरेस्ट लॉज द लाइफ ऑफ ट्राइबल ग्रुप वॉज चेंज. जब से फॉरेस्ट लॉ बने तो जो लाइफ होती है ट्राइबल की वो चेंज हो गई. द ब्रिटिश एक्सटेंडेड देयर कंट्रोल ऑल फॉरेस्ट एंड डिक्लेयर दैट फॉरेस्ट वॉज स्टेट प्रॉपर्टी एंड दिस फॉरेस्ट पीपल वर नॉट अलाउड टू मूव फ्रूली. ना वो प्रैक्टिस कर सकते जून कल्टिवेशन को, ना फ्रूट्स को कट कर सकते, ना एनिमल्स को हर्ट कर सकते. देखो उन्होंने क्या बोला कि जो फॉरेस्ट है वो स्टेट की प्रॉपर्टी है, आप ना तो होम कल्टिवेशन कर सकते, ना ही हंट कर सकते एनिमल्स को, ना फ्रूट्स को तोड़ सकते. हाउ बट होम कल्टिवेटर सर्वाइव इन लास्ट ऑफ 19th सेंचुरी टी प्लांटेशन स्टार्टेड कमिंग एंड माइनिंग बिकम एन इम्पॉर्टेंट इंडस्ट्री. ट्राइबल को रिक्रूट कर दिया लार्ज नंबर टू वर्क बट टी प्लांटेशन एस ओवर कोल माइंस. देवर रिक्रूटेड थ्रू कॉन्ट्रैक्टर्स जिन्होंने मेजरली लो वेजेस पे करा गया एंड दे प्रिवेंटेड देम फ्रॉम रिटर्निंग, उनको जाने भी नहीं देते. एंगर्ड विद द मिजरेबल कंडीशन ट्राइबल्स ऑल ओवर द कंट्री रिवोल्टेड. मेजर ट्राइबल रिवोल्ट्स इन दिस पीरियड वर संथल, जो संथाल, परगाना, भील्स ऑफ मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, होलसेन बिहार, बिंगार, उड़ीसा और मुमदास बिहार एंड मेनी अदर्स. उसके बाद कॉजेज ऑफ रिबेलियन, इस रिबेलियन के कॉजेज क्या थे. With the introduction of Permanent Settlement Act in 1790, Santhals were not only deprived of their land, लेकिन उन्हें कंपेल करा गया कि आप लैंड रेवेन्यू पे करोगे ब्रिटिश को. मोस्ट ऑफ द लोकल चीफ ऑफ संथाल वर एविक्टेड फ्रॉम देयर लैंड्स, और जो जमींदार और मनी लैंडर्स थे दे मेड द वे टू द संथाल, और वो आके संथाल टेरिटरी में क्या करने लगे, अपना दबदबा जमाने लगे. अनदर फैक्टर वॉज रिस्पॉन्सिबल इंटरफेरेंस ऑफ क्रिश्चियन मिशनरीज. जो क्रिश्चियन मिशनरीज थी उन्होंने इंटरफेरेंस अपना स्टार्ट करा इन द सोशल रिलीजियस लाइफ एंड द संथाल रिसेंटेड एक्टिविटीज ऑफ मिशनरी, और इनको क्या कंसिडर करा एज इनक्रोचर्स. उसके बाद बात करते हैं द रिबेलियन इवेंट्स. अब बहुत सारे रिबेलियन इवेंट्स होते हैं. हिस्ट्री ऑफ संथाल रिबेलियन फ्रॉम 1780 व्हेन बाबा टिक्का मांझी टुक अप आर्म अगेंस्ट द ब्रिटिश. संथाल हुई इज टर्म्ड एज द फॉरेस्ट बैटल्स इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ लॉस ऑफ लाइफ इन द बैटल. और जो संथाल हुई होते थे इसके फोर ब्रदर्स थे, सिंधु, करु, चंद और भैरव. जून 30 में आप देखते हैं 1855 में लार्ज नंबर ऑफ संथाल होते दे असेंबल्ड इन द फील्ड भाग नदी विलेज परगाना. मॉब वाज लेड बाय सिंधु बोबू. दे टुक अ वो फाइट फॉर फ्रीडम टिल द एंड. सब वो नहीं कि हम क्या करेंगे, फाइट करेंगे जब तक हमें फ्रीडम नहीं मिले. बिगनिंग में जो संथाल थे दे गेन सुपरमेसी एंड मेड अ लार्ज पार्ट ऑफ संथाल परगाना फ्री फ्रॉम क्लचेज ऑफ ब्रिटिश. उन्होंने अगर आप होल्ड ऑन करा ओवर द विक्ट्री ऑफ लॉन्ग, ब्रिटिश आर्मी इक्विप्ड विद फायरमैन दे किल्ड अबाउट 50,000 टू 20,000 संथाल रिबेट्स, और सिंधु और कानो को कैप्चर करा गया और उनको डेथ पे रख दिया गया. अब मुंडा रिबेलियन होता है. द मुंडा रिबेलियन इज अनदर इम्पॉर्टेंट ट्राइबल मूवमेंट इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया फ्रीडम. रिबेलियन को हम उलू बांधते हैं, ठीक है, इसे हम ग्रेट ट्यूमर्ट कहते हैं. ये आपका साउथ ऑफ रांची में हुआ था 1800. इसका एम क्या था, इसका एम क्या था, ये स्टैब्लिश करेंगे कंप्लीट मुंडा राज इन डिवाइडिंग द ब्रिटिश फ्रॉम देयर. बिरसा लेड टू ट्राइबल एंड ट्राइड टू प्रिवेंट फोर्सिबल लैंड ग्रैबिंग बाय नॉन ट्राइबल्स. ने क्या करा, ग्रैब गैम्बलिंग स्टार्ट कर. द मूवमेंट वॉज कंसेंट्रेटेड इन द रीजन ऑफ छोटा नागपुर. इट ही सक्सेडेड इन ब्रिंगिंग ट्राइबल कम्युनिटी अंडर सिंगल अम्ब्रेला. रिवेल रीस्टोर्ड एंड रिबेलियन केम टू एंड जब बिरसा को क्या कर लिया गया, कैप्चर कर लिया गया. गवर्नमेंट ने ट्राई करा कि वो मिनिमाइज करेंगे ट्राइबल डिफरेंसेस को, और किसको इनेक्ट करेंगे, छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट 1908. ठीक है, बिरसा मुंडा के बारे में खुद पढ़ेंगे. उसके बाद कुछ अदर नोटेबल ट्राइबल मूवमेंट की बात करिए, जैसे अरूण पीजेंट इन द कामरूप एंड दरंग डिस्ट्रिक्ट ऑफ अरूण रिवोल्ट करा अगेंस्ट द हाई लैंड रेवेन्यू बाय द ब्रिटिश. ब्रिटिश पुटम रिबेलियन टू एन आयरन हैट. उसके बाद मणिपुर टेक एडवांटेज ऑफ इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट विद इन द रॉयल फैमिली. ब्रिटिश ट्राइड टू इंटरफेयर इन इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ मणिपुर से होते वो अंडर द लीडरशिप ऑफ वीर तिकंद्री, जिन्होंने ब्रिटिश के अगेंस्ट क्या करा था, रिवोल्ट.
फिर उसके बाद जो तिकंदराजीत थे उनको हैंग कर दिया डेथ पे। फिर मेघालय में आप देखते हैं हाई हार्डनेस ऑफ द ब्रिटिश, 1860 में ब्रिटिश ने क्या करा, इम्पोज करा हाई टैक्स और उन्होंने क्लोज कर दिया उसको सेम ईयर, और इनकम टैक्स को लेविट कर दिया। क्या कर दिया? इनकम टैक्स को लेविट कर दिया। 1872 में दूसरा एक रिवोल्ट ब्रेकआउट होता है गारो हिल्स में, जब ब्रिटिश ने क्या करा अपने ट्रूप्स को भेजा और स्टैब्लिश करा कंट्रोल ओवर द रिलीजन। पीपल लेड बाय पार्थ ओगान संगमा रिजेंटेड द एक्शन एंड कन्फर्टेशन टू प्लेस, बट द रिबेल्स हेड कुड नॉट स्टैंड अगेंस्ट द ब्रिटिश आर्मी। ठीक है, एट लास्ट द ब्रिटिश केम आउट विक्टोरियस इन 1874। खेरावर और सप्पा हार मूवमेंट वॉज अंडर द लीडरशिप ऑफ भागीरथ मंझी पॉपुलराइज आइडिया ऑफ वन वर्ल्ड, एक ही गॉड होना चाहिए। एंड इन 1940 जतारा ओरन ऑर्गेनाइज ट्राइबल कम्युनिटी, उन्होंने ट्राई करा कि आप सोशल रिफॉर्मर्स रिफॉर्मेशन करोगे, रिफॉर्मेशन करोगे और कम्युनिटी से पूछोगे कि आप एनिमल सेक्रीफाइस को ना करें, किस तरीके के ड्रिंकिंग ना करें। ही ऑर्गेनाइज इन पीपल नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट अगेंस्ट द एक्सप्लॉइटेशन इंडस्ट्री, ऑल रिवॉल्ट वॉज सप्रेस्ड बाय द ब्रिट्स, और सारे जो रिवॉल्ट हैं वो किसने करे, ब्रिटिश ने सप्रेस कर। ठीक है, होप यू अंडरस्टूड द चैप्टर, दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू।